हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग भगवान बिरसा मुंडा पार्क घूमने आए हैं और यहाँ पे बहुत सारे जानवर हैं। तो आज हम लोग ये सभी जानवरों को देखेंगे और आप लोग को भी दिखाएंगे। वीडियो के अंत तक बने रहिए मेरे साथ। हम लोग टिकट पहले लेंगे। टिकट यहाँ पे है 60 रुपया, 20 रुपया बड़ों के लिए 60 रुपया और 3 साल से 12 साल के लिए। इसलिए हम लोग टिकट ले चुके हैं। लाइन में लग जाओ। टिकट काउंटर है इधर भी। इधर हम लोग एंट्री गेट पे घुसेंगे अंदर जाने के लिए। ये हम लोग अंदर आ चुके हैं। अब हम लोग यहाँ से सारे जानवरों को देखेंगे। नया बताया है नहीं। तो सामने आ रहा है। पापा ये सब काटता है ना? हाँ? हाँ तो मत घुसाना। अभी तो नहीं रहा। चलो जी, जोर से चलाओ तो भागो। देखो देखो उधर भी एक छोटा है। जल्दी जल्दी कितना बड़ा रे। जल्दी हाथी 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 तो है ही नहीं। वो देखो हाथी असली का नहीं है। पूछो ना क्या है।
4 गो है। हाँ 4 गो है बोली ना। गिरने का डर है। देखो एक और यहाँ है। चलो दे हुआ क्यों खड़ा हो गया? पापा एलिफेंट भी एकदम वो तो ये तुम्हें देखेगा इसको नहीं आगे चलो शेर है। टाइगर होगा शेर होगा। और ये हम लोग लास्ट में स्नेक्स हाउस जो कि आज बंद है, इसको देखते हुए भगवान श्री कृष्ण जी को देखते हुए बाहर निकलेंगे अब। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट ब्लॉग में।